हाइड्रोजन गैस को भरे और हम आपको बताए थे कि जो हाइड्रोजन गैस होता है वो लाइटर होता है एज कम्पेयर टू एयर। इसमें हम लोग एयर को भरे, इसमें हाइड्रोजन गैस को भरे। अब देखते हैं कौन लाइटर है। देखिए इससे क्या पता चल रहा है कि ये नीचे की ओर मतलब हैवी है और यहाँ पे क्या और ऊपर की ओर जा रहा है, मतलब ये क्या है, लाइटर है। अब इसको क्या करते हैं हम लोग फायर के कांटेक्ट में लाते हैं तो हम लोग क्या होता है, पॉप साउंड जनरेट होता है। तो जब इसको करते हैं हाइड्रोजन गैस को फायर के कांटेक्ट में लाए तो आपको पॉप साउंड जनरेट किया। और ये था आपका आज का प्रैक्टिकल। इसमें हम लोग क्या देखे थे कि जब भी हम लोग केमिकल रिएक्शन करते हैं तो क्या होता है, चेंज इन टेम्परेचर होता है। आप लोग इसको टच कीजिए, देखिए बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है।